हेवी रेन की वजह से हमारे फ्लैट का शारजा में पानी टंकी का फट गया है पाइप, जिसके वजह से पानी नहीं आ रहा है। ये हाल देखें क्या हो रहा है। ये देखें नज़ारा, सेंट्रल एसी सबके, ये आपका जाके ये एसी भी गया, टेढ़ा हो गया, ये भी टूट गया, डिश टूट गए। ये बड़े बड़े जो हैं वो सही हैं, फिट है। ये सब सेंट्रल एसी के यूनिट हैं, आउटडोर यूनिट। आपको मैं विज़िट करवा रहा हूँ, देखें किस तरह यहाँ सेटिंग होती है। पूरा यूनिट लगा हुआ है, सिस्टम हर फ्लैट का अलग अलग। ये देखें, हर फ्लैट का अलग अलग यूनिट लगा हुआ है। ये नज़ारा देखें, ये होता है शारजा में बिल्डिंग में। ये देखें पानी की लाइन है, ये मीटर लगे हैं पानी के। ये देखें, ये आपको ये देखें आप पानी के मीटर से। हमारा 702 है, ये 702 है। तो पानी लीक हो रहा है ऊपर से, पाइप फटने की वजह से पानी ऊपर से नीचे गिर रहा है बारिश की वजह से। ये देखें पूरा एसी है तो टेढ़ा हो गया, तो ये भी टूट गया। ये डिश का हाल है। और भी लोगों का कुछ न कुछ प्रॉब्लम हुआ है। ये नज़ारा है। आफ्टर द रेन, look at the sky, look dusty. ऊपर क्या है? पानी है भरा हुआ। ऊपर आके क्या करूं मैं?